अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट शेख शहबाज। आपका बर्थ लेवल शेख शहबाज यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट से खुशामदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, आज आपके साथ अपना जो ज़ाती हमारा अपना शौक़ है, उसका आपके साथ शौक़ शेयर करेंगे। कबूतर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत क्वांटिटी में पड़े हुए, और कुछ ऐसे बर्ड्स, ऐसे पीस होते हैं जिनके साथ आपको बहुत ज़्यादा लगाव, जिनके साथ आपको बहुत ज़्यादा प्यार होता है। तो ये समझ लें कि हमारा आज बहुत ही प्यार वाला पेयर मैं आपके साथ शौक शेयर करूंगा। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। माशाल्लाह, कमेंट सेक्शन में माशाल्लाह आप सब दोस्तों ने ज़रूर बोलना है। तो ये हमारे बहुत ही पुराने और नया बटेरे कबूतर, जिनका रिजल्ट जो बोले अल्हम्दुलिल्लाह वैसे ही रिजल्ट अल्लाह की मेहरबानी से। तो बहुत ही नया, बहुत ही कम्पैक्ट कबूतर माशाल्लाह। ये इस मेल का पर अल्हम्दुलिल्लाह इनकी परवाज़ें अल्लाह की मेहरबानी से शाम तक की परवाज़ें इन कबूतरों की। ये माशाल्लाह इस मेल का दूसरा पर, ये इस मेल की टेल। एक सेकंड, ओहो। और ये माशाल्लाह माशाल्लाह इस मेल का फुल व्यू। फ्रेंड्स, इसके साथ जो हमने अब फीमेल अटैच की हुई है, उसका भी शौक आपके साथ शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ बटेरा मेल, उसका शौक शेयर किया गया। अब उस मेल के साथ हमने ये ओरिजिनल अपने घर की पुरानी बटेरन फीमेल, इसका उसके साथ पेयर अटैच किया हुआ है, तो इसका शौक भी आपके साथ शेयर करते हैं। माशाल्लाह, ये बहुत ही ओरिजिनल और प्योर हालत में ये बटेरे पेयर का शौक आपके साथ शेयर किया जा रहा है। माशाल्लाह, फ्रेंड्स, इन कबूतरों को हमने कैडी कबूतरों में क्रॉस किया, कमगरों में किया, काले मुंह वालों में किया, दूसरे बहुत सी ब्लड लाइन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास पड़ी हुई है, उनमें इनको हमने मिक्सअप किया। तो अल्लाह की मेहरबानी से ओरिजिनल और क्रॉस में इनके बच्चों की परफॉर्मेंस बहुत ही आउट क्लास। ये माशाल्लाह इस फीमेल का फुल व्यू। फ्रेंड्स, अब आपके साथ ये पेयर इकट्ठा छोड़ के इसका शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ ये बटेरा पेयर, इसका शौक शेयर किया गया। ये आपके साथ बटेरे पेयर का शौक शेयर किया जा रहा है। बहुत ही नया, बहुत ही रिजल्टेड और बहुत ही कम्पैक्ट रिजल्ट वाले पेयर, ये सिर्फ आप दोस्तों के प्यार, आप सब दोस्तों की चाहत में आपके साथ नयाब से नयाब कबूतरों का शौक शेयर किया जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त, अपने होस्ट शेख शहबाज उसकी इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।